ग्रामी आज हम जा रहे हैं इन शह रावलाकोट शहर के करीब में यहाँ पे खूबसूरत चोटी जिसको गुरुद्वारा कहते हैं और गुरुद्वारे से हम आपको दिखाएंगे बहुत से मनाजर रावलाकोट शहर के और रामलाकोट शहर के गिरद नवा के और साथ, साथ में आपको मौसम का हाल बताते जाएंगे इस वक्त चूंकि लाइट जो है वो असर का टाइम है आ, सूरज बैक साइड से है तो इसलिए जो जब सूरज की रोशनी गाड़ी के शीशों में पड़ती है ना तो वो उस वक्त यहाँ पे व्यू क्लियर नहीं होता साफ नहीं आता यहाँ से जो है गुरुद्वारे के लिए ये मैं आपको सड़क दिखा देता हूँ कैमरा दूसरी साइड पर करके ये गुरुद्वारे के लिए ऊपर चढ़ना हमने शुरू कर दिया है और इन शह दस एक मिनट लगेंगे गुरुद्वारे तक पहुंचने के लिए तो ये चूँकि सारी नीचे से ऊपर तक जो एक डेढ़ किलोमीटर का रास्ता है ये सारी टफ किस्म की चढ़ाई है इसके ऊपर हम आस्था ही जाएंगे ज़्यादा तेज़ी से नहीं जा सकते मन सॉरी हमारी कोशिश होगी कि इन शस्तबिल में आज़ाद कश्मीर के अच्छे अच्छे जो तफरी मकामा हैं उनकी वीडियोस तो वैसे हम अपलोड कर रहे हैं लेकिन कोशिश ये होगी कि आपको कुछ ऐसी जगह जो बहुत अच्छी हैं खूबसूरत भी हैं वहाँ से आप बहुत सारे जगहों का नज़ारा कर सकते हैं वो आपको लाइव दिखाते जाएँ और आज हमने प्रोग्राम बनाया के गुरुद्वारा आपको लाइव दिखाएंगे गुरुद्वारा जो है उसकी जो तारीख है वो क्या में पाकिस्तान से पहले की है वो क्या में पाकिस्तान से पहले की है ये करीबन छोटी सी एक गुरुद्वारा बना हुआ है छोटा सा और ये सौ साल से करीब इसको ज्यादा हो चुके हैं इस जगह पे बने हुए जो हमारी सिख बरादरी यहाँ पे पहले पार्टीशन से पहले 1947 से पहले रहते थे उन लोगों की इबादत और अब भी वो मौजूद है मुमकिन है अगर इंडिया से कुछ ऐसे आ, लोग देख रहे हों तो उनको उनको जो बुजुर्ग हैं अगर वो देखें तो उनको याद होगा कि ये गुरुद्वारा वो इसके बारे में जानते होंगे वो भी कमेंट कर सकते हैं कि वो बताएं हमें कि कौन कौन जानता है गुरुद्वारे को ये चुके चढ़ाई है यहाँ किसी के नीचे कुछ प्रोग्राम भी था तो कुछ गाड़ियाँ आपने देखी पीछे रास्ते में भी हमें मिली और ये पहली डब्बा भी जो है ना ये हमसे रास्ते में आगे ही है यूनिवर्सिटी कैंपस बने हुए हैं यूनिवर्सिटी ऑफ कौन चरावला डिपार्टमेंट ऑफ सी एस एंड आई टी इसी तरह से यहाँ वो नीचे यहाँ से नीचे जहाँ से हम ऊपर चढ़ के आए वहाँ पे आ, वटनरी क्लिनिक वटनरी डिपार्टमेंट भी, लैब भी बनी हुई है वहां से भी वटनरी कैंपस भी है यूनिवर्सिटी ऑफ का तो कुछ रिहायशी घर भी हैं देखें ये नहीं इस वक्त जो दरख्त हैं उनके कुछ पत्ते जर्द हो चुके हैं और ये जो जमीन के ऊपर घास है उसके भी कलर जो है वो ग्रीन के बजाय जर्द है गरीब जर्द और ग्रीन मिला के बेच कलर बनता है हम जब इंशाल्लाह गुरुद्वारे के ऊपर पहुंचेंगे तो आप देखेंगे कि आपको इसके चारों तरफ सारी जगह दिखाएंगे सारा इलाका दिखाएंगे बहुत खूबसूरत जगह है बहुत खूबसूरत इलाका है जब कभी एक हो तो गुरुद्वारे का चक्कर विज़िट ज़रूर करें यहाँ से भी टॉप पे आपको वो एक इंतज़ारगा सी नज़र आ रही होगी दरख्त के पीछे हम दूसरी साइड से ऊपर सीढ़ियाँ हैं चढ़ के जाएँगे इंशाल्लाह कहती है कि वहाँ पे झूला है तो झूले में हम जो है ना इनशाला झूले झूलेंगे छोटे बच्चों का जो है ना शौक होता है ऐसी जगह देखने के लिए झूलने के लिए यहाँ पे हम जो है यहाँ पे पार्किंग कर लेते हैं और यहाँ से आगे हम पैदल सफर करेंगे ऊपर सीढ़ियों की जाने पर دا رستولند صاحب خلا ا هر रायपुर را خلا ا درو کوله يها سامنے اپ اس کے علاقے کے نظارے کریں ا درو کوله رکھ ہنی وخت تل दादा है अच्छा। आओ वे वे। ये और भी कुछ हजरात जो हैं वो इस वक्त गुरुद्वारा देखने के लिए तशरीफ़ ला चुके हैं यहाँ से गुरुद्वारे के लिए ये सीढ़ियों का रास्ता है इस वक्त जो कि गर्द सी है तो बारिश के बाद जो है ये व्यू बहुत क्लियर होता है बहुत साफ़ सुथरा होता है और सामने से सूरज भी इस वक्त बिल्कुल सामने से चमक रहा है तो हम ऊपर चलते हैं। दूसरी साइड देखते हैं ये वो पुरानी इमारत जो कि करीब सोल साल से ज़्यादा उम्र की आसार क़दीमा में इसका शुमार होता है यहाँ से इस साइड पे हम आपको दिखाते हैं ये ख़ूबसूरत सा गुलश्शन शाह गेस्ट हाउस बना हुआ है यहाँ पे आप स्टे कर सकते हैं और पिछले इलाके में आपको ये तोलीपीर और कोकोट के इलाके दिखाई दे रहे हैं वो आप देख सकते हैं तो यूँ ये यहाँ पे बहुत सारे लोग आते रहते हैं सैर सैर व सियात सैर के लिए ये ये लोग जो हैं ये सारे लाहौर से आए हुए हैं यहाँ से देखिए कितना ख़ूबसूरत जो है वो नज़ारा है यहाँ ये हाइट से नीचे की जानब बहुत ख़ूबसूरत अभी चूंकि मैं कैमरा उठा के या मोबाइल उठा के और टाईपोर्ड उठा के तो किसी स्टेशन पर पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं कि किसी ऐसी जगह पहुंचूं जहां पर मैं इसको फिक्स कर लूं तो इसलिए वाइब्रेशन सी आ रही है यहां से आप देख सकते हैं नीचे साइड पे कितना ख़ूबसूरत नज़ारा है और यहाँ पे यहां भी पीछे से सूरज सामने लगता तो है और ये दोपहर के वक्त आना चाहिए था मैं। ये आप देख सकते हैं कि देखते हैं कि यहाँ जूम होता है या नहीं इसको फिल्टर। यहां से आप देखें कि ये जो लैंड एरिया है इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी वक्त में रावला कोट का जो है वो एयरपोर्ट हुआ करता था एयरपोर्ट इस वक्त भी मौजूद है लेकिन उसके ऊपर किसी किस्म की फ़्लाइट्स वगैरह का ऑपरेशन नहीं होता चूँकि कंपनी वाले जो फ़्लाइट कंपनी वाले थे उन्होंने कहा कि जी यहाँ से ए, कराया कम होने की वजह से ए, हमें कास्ट ज़्यादा पड़ जाती है इसलिए उन्होंने यहाँ से ऑपरेशन कैंसिल कर दिए तो यहाँ से आगे इंशाल्लाह ये इलाका है देखें ये सामने जो आपको पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं ये वाली तोलीपीर पीर और एलिसोजल की पहाड़ियाँ हैं इस साइड पर अगर हम थोड़ा सा घूम जाएं, तो यहाँ से सामने आपको ये खैगला और आगे बंजोसा की पहाड़ियाँ इनके इस पहाड़ के पीछे मंजोसा है और इस साइड पे चले जाएँ तो यहाँ से आपको छोटा गला और त्राटखल की जो एरिया है करीब करीब यानी त्राटखल बेलजब तो नहीं है ये इससे आगे है तो ये ख़ूबसूरत सी एक पहाड़ियाँ हैं सिलसिला है, है जिसमें छोटा गला पंजोसा और साथ में निचली साइड के कुछ इलाके आते हैं यहाँ से ये देखें ये ख़ूबसूरत नज़ारा जो है आप देख सकते हैं कि ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है जो अभी यहाँ हम देख रहे हैं एक तो ये ऊपर है ये वाली नहीं उससे नीचे वाली जो दरख्तों के दरमियान में है इसको तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं कि हम इसमें क्या क्या इम्प्रूवमेंट करें और ये यहाँ पर ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इससे आगे वो वहाँ पे पुंच मेडिकल कॉलेज और इसके मुख्तफ कैंपस और ये इस साइड पे जो है वो व्यू क्लियर नहीं आ रहा चलें आइंदा इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जहाँ भी जाएं दोपहर के टाइम जाएं तो ताकि सारे व्यूज़ क्लियर हो जाएं इस वक्त चूंकि असर का वक्त है और यूँ सूरज जो है वो नीचे की जानेब रवा दवा है तो वहाँ जो है वो कोट मत्ते खान की जो पहाड़ी है उसके ऊपर से नीचे जाने की तैयारियों में है इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ऐसे वक्त में आएँ कहीं भी जब जाएँ तो ताकि हर तरह का व्यू बहुत क्लियर हो तो इंशाल्लाह <coughs> सॉरी uh, hmm. सर्दी है और उसकी वजह से जो है ना खांसी लग जाती है hmm. यहाँ ये आप यूँ देखते हैं कि आ, बहुत ख़ूबसूरत जगह है बहुत ख़ूबसूरत इलाका है और यहाँ मुख्तलिफ किस्म के मुख्तलिफ अवात में किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है लोग आते जाते रहते हैं आप भी अगर तशरीफ लाए तो यू आर वेलकम ये वो कैंपस जो हमने आपको दिखाया था पुंच मेडिकल कॉलेज का वेटनरी और आईटी का यहाँ से ये देखें ये बहुत खूबसूरत व्यू पेश कर रहा है ये इलाका यहाँ से आप इसको देख सकते हैं वरहल खैरियत यहाँ पे झूलों का भी इंतज़ाम है झूले भी लगे हुए हैं तो हानिया और हानिया अब्दुल्ला और मुनीर अब्दुल्ला दोनों जो है वो इनके बड़े शौकीन हैं तो यहाँ वो खेल कूद में मसरूफ़ हैं मैंने सोचा कि चले हम आपको मैं आपको आ, इर्द गिर्द का इलाका ही दिखा दूँ तो उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगा आईंदा इनशा मेरे कैमरे का रिज़ल्ट शायद सही नहीं है और यहाँ पहाड़ियों का जो व्यू है वो अक्सर व बेशतर बारिश के बाद बहुत खूबसूरत क्लियर होता है बहुत ज़बरदस्त नज़र आता है तो यहाँ से मैं आपको रामलाकोट शहर इस वक्त सही नहीं दिख रहा

ये इनमें से कुछ मेहमान जो हैं वो लाहौर से तशरीफ़ तो लाए हुए हैं मुजफ्फराबाद से आए हुए हैं और वो चूँकि ये गुरुद्वारा एक मशहूर बड़ी मरूफ़ जगह है यहाँ पे बहुत पुरानी इमारत है तो यहाँ पे आके फ़ोटो सेशन करते हैं यादाश्त के लिए देखते हैं और ये गुरुद्वारा बहुत हाइट पे है और इतने ऊँचाई पर कि यहाँ से सुबह के वक्त में या रावला कोट के हर हर एक कोना, रावला कोट के इर्द गिर्द के तमाम जो शहर हैं इलाके हैं वो सारे नज़र आते हैं यहाँ पे बच्चों के लिए झूलों का भी इंतज़ाम किया हुआ है गवर्नमेंट ने तो मैं आपको गुरुद्वारा जो है वो चारों तरफ से दिखा देता हूँ ये इसकी हालत भी बहुत गैर हो चुकी है ये इसके ऊपर खास ये दरख्त हैं और ये अंदर इसका जो इन साइड है वो आप यहाँ से यूँ देख सकते हैं यहाँ पे फ्लश ऑन कर लेते मेरा ख्याल है क्या फ्लश इेबल तो ये चूँकि अक्सर व बेशतर कुछ हजरत ख़ास लोग यहाँ पे आते रहते हैं जो कि यहाँ पर कुछ आग शाग जला लेते हैं और साथ में सिगरेट नोशी का जो इंतज़ाम होता है वो करते रहते हैं तो यहाँ से आपको ये देखें कितनी बारीकी से ये पत्थर हैं ये पत्थर के बने हुए हैं और पत्थर जो है वो इस कदर आ, बारीकी से इनको जो है वो बनाया गया है कि जैसे ईंटें होती हैं हालांकि ये ईंट नहीं है ये पत्थर हैं और आप करीब से इसको देख सकते हैं और इनको कितनी खूबसूरती से जो है वो बनाया गया है इनको तराशा गया है यानी इसको एक एक पत्थर को तराशने के लिए खासा वक्त दरकार होता है तो उस वक्त के वो जो कारीगर थे सिख बरादरी के जो कारीगर थे उन्होंने इसको कितनी खूबसूरती से तराश तराश के बनाया हुआ है ये उनकी जाहिर है गुरुद्वारा है इबादत गाह है यहाँ पे वो चारों तरफ से आप देख सकते हैं यहाँ से ये यहाँ से ये यह डैमेज भी है यहाँ से जो है ये देखिए डैमेज हो चुका है और इसको ये दरार पड़ चुकी है बहुत ही इसको ठीक कर लेना चाहिए चलते हैं वापस ये, अब्दुल्ला खेल रही है ये भी कर रहे हैं आपने हमें बताना है आपने कमेंट करने हैं आपने ये बताना है कि आपको क्या पसंद है किस चीज की आपको वीडियो अच्छी लगती है कौन कौन से इलाके जो आपने नाम सुने हुए हैं वो आप नाम बताएं उन जगहों की हम आपके लिए खूससी वीडियो बना के पोस्ट करेंगे इन उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लाइव सेशन अच्छा लगेगा और आइंदा भी आप मुझे अप्रिशिएट करेंगे ताकि मज़ीद जो है इलाके और सारी जो आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के इलाके हैं वो आपको दिखा सकूं तो यहाँ से एक जो तो चीज़ जो ख़ास चीज़ जो रह गई है हमसे हमारी कैमरे के आगे ने शायद महफूज की हो लेकिन आ, बता नहीं सका यहाँ पे ये यह देखें मेरा कैमरा जूम नहीं हो रहा मोबाइल से यहाँ आप देख सकते हैं जो बादलों के नीचे सफ़ेदी है वो सामने पुंछ के पहाड़ों के ऊपर बर्फ पड़ी हुई है और ये आज़ाद कश्मीर की इस 2023 की पहली बर्फबारी है वो सामने जो पहाड़ी के इस बादलों के जो बादल हैं जो उनके नीचे जो एक लहर सी सफ़ेद दिखाई दे रही है ये बर्फ पड़ी हुई है स्नोफॉलिंग और ये आज़ाद कश्मीर में पहले स्नोफॉल है और आप इसको जो है वो देख सकते हैं अच्छा जूम हो गया आई माशाल्लाह ये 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 वाली ये देखा ना ये वाली सफ़ेद लाइन जो है ये बर्फ़ की है और इस साइड पे जो है यहाँ ये नीचे ये लाइन बर्फ़ की है तो यूँ आप जो है वो बर्फ़ का जो पहला नज़ारा है वो भी आप कर सकते हैं यहाँ से इस इलाके में इस वक्त चूँकि असर का वक्त है और आ, व्यू सही क्लियर नहीं इनशाला अब तो हमने लाइव कर दिया जो कुछ है तो, नेक्स्ट इन आपके लिए इन कोशिश करूँगा कि बारिश जब ख़त्म हो बारिश के, बारिश के बाद का जो व्यू है और क्लियर व्यू खूबसूरत वो आपको दिखाऊं और इन मुझे सजेशन uh, जितनी भी हैं वो आप मुझे कमेंट्स में सुजेशन दे सकते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए तो अगर आप को ये लाइव सेशन अच्छा लगा अपने दोस्तों को शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें चूँकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ़्री है मुफ्त है इसके ऊपर किसी किस्म का कोई ख़र्चा नहीं है और बाकी हम आपसे चाहते हैं इजाज़त मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में जो कि आप कमेंट करेंगे आप बताएंगे कि आपको क्या अच्छा लगता है और कौन सी जगह जो कि आप पसंद करते हैं और देखना चाहते हैं कि आप वीडियो चाहते हैं तो वह हम आपके लिए इन बनाएंगे पोस्ट करेंगे लाइव दिखाएंगे इसके बाद इन हम कोशिश करेंगे कि गंगा चोटी एक मारूफ जगह है आजाद कश्मीर की और बहुत ख़ूबसूरत भी है ऊंचाई पे भी है हाइट पे भी है वहाँ पे, पे पहले की बनस्बत अब सहूलियात भी ज़्यादा हैं वो आपको दिखाएँ तत्ता पानी आ, इलाका है तत्ता पानी जो कि ज़मीन से गर्म पानी निकलता है वहाँ पे हम आपको इन शर्म पानी के अंदर आ, अंडे डाल के आ, उनको उबाल के दिखाएंगे वो भी आपको कोशिश करेंगे कि आप तक वो भी पहुँचाएँ इसी तरह से आ, आज़ाद कश्मीर के जितने खूबसूरत मकाम हैं उन तक हम इन शाला कोशिश करेंगे कि वहाँ तक पहुँचें और आप तक अपने वतन को दिखाएँ आपको अपना इलाका दिखाएँ आप जब देखना चाहें यहाँ भी आप देख सकते हैं और यहाँ आके भी देख सकते हैं हमारी ख्वाहिश है कि आप तशरीफ़ लाएँ और आज़ाद कश्मीर को देखें बाकी इन शिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्स मान में रखे खुदा ताला आपके आल औलाद में खैर बरकतें अता फरमाए, दीन दुनिया की आसानियाँ अता फ़रमाए बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़